तो हाउ आर यू। स्वागत है सभी लोगों का इजी देसी नुस्खे में। तो मैं आज आपके लिए एक नया नुस्खा लेके आया हूँ। ओके। ये जो नुस्खा है वो सर्दी खांसी और कफ को कैसे मिटाए इन सर्दियों के मौसम में उसके रिलेटेड है। ओके दोस्तों, तो मैं आज आपको दो नुस्खे दिखाऊंगा। वो दोनों के दोनों नुस्खों को आप सर्दियों के मौसम में इजीली यूज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो अभी तक आप लोगों ने मेरे सारे नुस्खे देखे। आप देखते हैं, आप अपने दोस्तों को दिखाते हैं। अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी हर आने वाली सारे नुस्खों को आप मेरे चैनल के जरिए देख सकते हैं। ओके, तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। ओके दोस्तों, तो आज मैं जो नुस्खा दिखाने वाला हूँ वो सर्दियों के मौसम में सर्दी खांसी और जुकाम जैसी बीमारियों से कैसे इलाज लाया जाए, वो भी कितने टाइम में, बहुत कम समय में। क्योंकि सर्दियों का मौसम में इस तरह की बीमारियां बहुत जल्दी होती है, उसका इलाज भी हमें बहुत जल्द करना होता है। इसलिए मैंने जो आज नुस्खे आपके लिए लाया हूँ वो आपको तुरंत आपको आपकी बीमारियों से राहत दिलाएगा। ओके दोस्तों, तो आज मैं जो दो नुस्खे आपको दिखाने वाला हूँ, आप देखिए, आपको अच्छा लगे तो उसको अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट कीजिए। आपको ये जो दोनों नुस्खे करने हैं, मैं किस तरह करना है, कब करना है, वो मैं सभी आपको जो दो नुस्खे दिखाऊंगा उस दरमियान मैं आपको दिखाऊंगा, आपको बताता जाऊंगा। ओके, तो जो आज दो नुस्खे हैं उसमें हम यूज करने वाले हैं इन सारी चीजों का। ओके, ये लौंग है, इसमें एंटी बैक्टीरियल एंटी वायरल जैसी प्रॉपर्टीज होती है दोस्तों। इससे बहुत फायदा होता है। ये जब हम उसको हमारे घर के जो खाना बनाते हैं उसमें मसाले में इसका यूज करते हैं, इससे बहुत प्रोटेक्शन मिलता है हमारे शरीर को। हमारी जो एंटी वायरल प्रॉपर्टीज बॉडी में जो जाती है ना, तो सर्दियों के मौसम में बहुत प्रोटेक्शन हमें देती है। ओके, तो हम इस लौंग का इस्तेमाल करेंगे हमारे नुस्खे में। दूसरी चीज है वो है, ये जो दूसरी चीज है वो है तुलसी के पत्ते। ओके, ये तुलसी का पत्ते का हम यूज करेंगे। उसको क्या, इसमें भी ये स्वाद में है ना थोड़ा तीखा रहता है, लेकिन इसमें से जो रस निकलता है वो सर्दी और खांसी के लिए बहुत अच्छा रहता है दोस्तों। इसको भी आप कच्चा चबा सकते हो, कच्चा चबाने से भी आपको तुरंत राहत मिलती है। ओके, तो हम जो यूज करने हैं उसमें तुलसी पत्र का यूज करेंगे। ओके, और तीसरी चीज है वो है पान पत्ते। ओके, ये आपके घर में हो या ना हो शायद, तो आप किसी भी पान वाले की दुकान पे जाओगे ना और वहां कहेंगे मुझे काले पत्ते चाहिए, तो आपको तुरंत दे देगा। सही कहा ना मैंने। ये बहुत सारे लोग जो मसाला और गुटखा खाते हैं उसको इसका यूज करते हैं। ओके, तो पान पत्ते का हम यूज करेंगे। तीसरी चीज है वो है हल्दी। हल्दी का हम इस्तेमाल करेंगे आज। ओके, एक नुस्खे में। तो हल्दी तो इसको आप सभी पता है, ये जो सर्दियों में बहुत बहुत ज्यादा असर करती है, बहुत ही प्रोटेक्शन देती है हल्दी। ओके, तो हम हल्दी का यूज करेंगे। ये भी आपके घर में आपके मसालों में आपको मिल जाएगी, उसको भी आपको कहीं लेने जाने की जरूरत नहीं है। ओके दोस्तों, और दो चीजें हैं लिक्विड फॉर्म में, वो है एक मिल्क है, और ये काउ मिल्क लेना है आपको, खास याद रखिएगा, काउ मिल्क चाहिए हमें। ओके, और तीसरी चीज है और आखिरी चीज जो है वो है पानी। एक गिलास पानी चाहिए हमें। ओके, इन सभी चीजों का यूज करके हम आज है ना दो नुस्खे बनाने वाले हैं। ओके, दो नुस्खे वन बाय वन मैं आपको बताऊंगा, किस तरह बनाना है वो भी आपको बताऊंगा, और किस टाइम पे आपको लेना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। ओके, तो पहला जो काम करना है हमें वो लौंग, तुलसी पत्ते और पान पत्ती, पान पत्ती, इन तीनों चीजों को आप हमाम दस्ते में या मिक्सर में इसको कूट लो। हमाम दस्ते में कूट लो या फिर मिक्सर के जरिए आप इसको मिक्स कर लो। ओके, आप थोड़ा थोड़ा लेके सभी चीजों को लेके आप एक मिश्रण बना लो।
ओके, ये जो मिश्रण बनता है उसको आपको एक गिलास पानी में डालना है। ओके, एक गिलास पानी में उसको डाल दो। उसके बाद उस पानी को है ना 5 मिनट तक उबालने के लिए छोड़ दो। ओके, 5 मिनट तक जब वो उबल जाए, कंप्लीट हो जाए, जब पानी टोटली कंप्लीटली उबल जाए, उसके बाद उसको वहां से लेकर एक सूखे कपड़े से उसको निचोड़ के दूसरे गिलास में ले लो आप। ओके, उस पानी को निचोड़ के आप सूखे कपड़े में निचोड़ के आपको एक गिलास में ले लेना है। अभी दोस्तों इसका यूज मत करना क्योंकि ये बहुत उबला हुआ होगा, आपने 5 मिनट तक उबाला होगा। ओके, तो उसको है ना थोड़ा गुनगुना हो जाए तब तक उसको रहने दो। ओके, उसके बाद उसको आपको उस पानी को पीना है। ओके, उस पानी को पीना है। इसे कहते हैं मैजिक टी। ये सर्दियों में बहुत फेमस है दोस्तों, हमारे एरिया में बहुत फेमस है, मैं भी यूज करता हूँ। ओके, और आप भी यूज कीजिए। ये उसको मैजिक टी कहते हैं। ओके, अभी बात आई इसको यूज कब करना है। ओके, तो मैं बताता हूँ, 2 टाइम आपको इसको हर दिन में यूज करना है। सुबह उठने के बाद जब आप ब्रश करते हो, ब्रश कर लेने के बाद आपको ये हाँ करना है। ब्रश करने से पहले नहीं दोस्तों, खास याद रखना, आपका मुंह साफ होना चाहिए, कंप्लीटली क्लीन होना चाहिए। उसके बाद ब्रश कर लेने के बाद आपको ये मैजिक टी पीनी है। ओके, मैं फास्टली आपको रिपीट कर देता हूँ किस तरह इसको बनाना है। लौंग, तुलसी पत्र और पान पत्ते को लीजिए, इसका मिश्रण कीजिए, हमाम दस्ते में कूट लीजिए या फिर मिक्सर में मिक्स कर लीजिए। उसके बाद इसको पानी में डाल के मिक्स करके उस पानी को 5 मिनट तक उबालिए। और उबालने के बाद एक सूखे कपड़े में से उसको निकाल के एक गिलास में भर लीजिए। और पानी गुनगुना होने के बाद उस पानी को आपको पीना है। ओके, सुबह ब्रश करने के बाद और शाम को सोने के समय आपको इसको पीना है। ओके, आई थिंक आपको ये समझ आ गया होगा अभी अब हमें किस तरह इस पहले नुस्खे को किस तरह यूज करना है। ओके, तो ये थी एक बात। अभी मैं दूसरा जो नुस्खा बताने वाला हूँ उसमें हम 1 गिलास काउ मिल्क और हल्दी का यूज करेंगे। ये तो बहुत फेमस है दोस्तों, शायद आप ये दोनों चीजें देखकर ही आपको पता चल गया होगा इसको किस तरह यूज करना है। फिर भी मैं आपको एक बार रिपीट कर देता हूँ। 1 गिलास दूध लीजिए, उसमें 1 चम्मच या आधी चम्मच हल्दी मिला दीजिए। उस हल्दी को मिलाने के बाद उस दूध को 5 मिनट तक उबाल लेना है। उबालने के बाद उस दूध को थोड़ा गुनगुना हो तब तक उसको रहने दो। उसके बाद उसको पीना है। उसी तरह इसका यूज कब करना है वो भी मैं बता देता हूँ। सुबह ब्रश करने के बाद आपको वो दूध पीना है या फिर शाम को सोने से पहले। मैं तो कहता हूँ दिन में एक बार से ज्यादा आप 2 बार ये चीज करना। आपको दोनों में से कोई भी नुस्खा अच्छा लगे उसका इस्तेमाल करना। ओके दोस्तों, तो ये दोनों नुस्खे सिंपल है और इजीली आप घर पे भी कर सकते हो। ओके, तो फिर से मैं आपको एक सभी के फायदे बता देता हूँ। लौंग जो हमारी बॉडी की जो एंटीवायरल प्रॉपर्टीज को बढ़ाता है। ओके, ये जो तुलसी के पत्ते हैं वो जब शरीर में हमारे जाएंगे तो ये जो तुलसी पत्र है ना वो एक प्रोटेक्शन का काम करेंगे। ओके, उससे जो कोई वायरल इन्फेक्शन हमारे को लगता वो लगेगा नहीं। ओके, ये हल्दी है, हल्दी के बारे में तो मुझे बताने की जरूरत ही नहीं, सब शायद सभी लोगों को पता है। वो बहुत हमारे मसाले में भी यूज होता है, हम रेगुलर में खाने में भी उसका यूज करते हैं। ओके, काउ मिल्क मिल्क के बारे में बताने की जरूरत नहीं है मेरे को। ओके दोस्तों, तो शायद मेरा जो दोनों के दोनों नुस्खे हैं आपको बहुत पसंद आए होंगे। आप कभी भी कर सकते हो, कहीं भी कर सकते हो, अपने घर पर भी कर सकते हो। इनके जरिए आप खांसी, जुकाम, सर्दी या फिर कफ हो, ड्राई कफ हो, इन सभी बीमारियों से आप तुरंत इलाज ले सकते हो। ओके, इन दोनों नुस्खों को सुबह और शाम दोनों टाइम अप्लाई कीजिए और अपनी बीमारियों से तुरंत ही तुरंत इलाज पा सकते हैं आप। ओके,
तो दोस्तों आपको मेरी वीडियो और ये मेरे जो सर्दी का और ये जो नुस्खे हैं आपको अच्छे लगे हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और उसके बाद अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, शायद उसको आपसे और मुझसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ जाए तो वो भी आपको मैं इस वीडियो के ज़रिए अपनी इलाज ढूंढ सकता है। और ख़ास दोस्तों अभी अगर अभी अभी भी आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और चैनल का नाम है इजी देसी नुस्खे, आप सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जिसके जरिए मैं आपको हर रोज नए नए नुस्खे लाता रहूंगा और आपको दिखाता रहूंगा जो आपकी लाइफ में आपके लिए और आपके दोस्तों और आपकी फैमिली के लिए बहुत ज़रूरतमंद और फायदेमंद रहेगा। ओके दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो, हैव अ नाइस डे, सी यू अगेन विद द न्यू वीडियो एंड न्यू नुस्खा। so so till that, good day, have a nice day.